हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफ हेल्थ। और एक बार फिर से मैं आपके साथ जुड़ चुकी हूँ स्वरांजलि। और फ्रेंड्स, अक्सर लोगों को खर्राटे और नींद न आने की समस्या होती है। जो लोग खर्राटे लेते हैं सोते समय, उनकी वजह से दूसरों की नींद भी खराब होती है। और कुछ लोगों को नींद न आने की समस्या होती है। तो आइए फ्रेंड्स, जानते हैं इस समस्या से आप कैसे निजात पा सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, जानते हैं। दोस्तों, यदि आप इलायची को गर्म पानी के साथ लेते हैं तो इससे आपको नींद अच्छी आती है और खर्राटे की समस्या भी दूर हो जाती है। यदि आप सोने से पहले गर्म पानी के साथ 1 या 2 इलायची का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको काफ़ी राहत मिलती है। नींद ना आने की समस्या भी समाप्त होती है और जो खर्राटे की समस्या होती है उससे भी आपको निजात मिलती है। दूसरा तरीका है गाय का घी। गाय का घी यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको काफ़ी राहत मिल सकती है। गाय के घी की 2 बूंदें यदि आप अपने नाक में डालते हैं, एक एक बूंद आप दोनों तरफ डाल सकते हैं। ऐसा करने से आपको खर्राटे की समस्या से निजात तो मिलती ही है और साथ ही आपको सिर दर्द, मानसिक तनाव, एलर्जी, नींद न आने की समस्या और साथ ही याददाश्त भी मजबूत होती है आपकी। ये आपके लिए काफ़ी अच्छा इलाज हो सकता है। फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपकी बहुत काम आएगी। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय गाइज़।